गया अंदर क्यों है? गर्मी लग रही। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल चार्मिंग फ्रॉम द हार्ट। और मैं अपनी प्रशांत लेके आ चुकी हूँ अपनी चाय आज खाली, क्योंकि आ चुका है पापा जी का, मेरे ससुर जी का। उनकी तबीयत बहुत ख़राब है, सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही है उनको। तभी हम जा रहे हैं हॉस्पिटल, देखते हैं क्या होता है, वहाँ पर आप लोग बताते हैं। हम निकल चुके पापा के पास जाने के लिए। तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई। पापा को बहुत ज़्यादा रखे होंगे, सांस लेने को रहते हैं, डांटे खा रहे पहुँच के वहाँ पे भी स्पाइनल जाएंगे, देखते हैं क्या स्टेटस है पापा को। तो दवाइयाँ तो लेनी है उनकी स्पाइनल से, दवाई देखेंगे देखिए। Okay. ब्लड बैंक फार्मेसी। हाँ, रोकेगा। दवाई का पत्ता। दवाई का बोतल डॉग के अंदर रहता है। तो ये है कैफेटेरिया। अगर देखिए क्या है, ये मैं आपसे आ रही थी टेंशन में। हो गया अंदर क्यों है? गर्मी लग रही थी भाई। कुछ खाया आपने? कुछ खाया? बैठ सिट सब प्यारा डॉग है। उसे भूख लग रही है, गर्मी भी लग रही है। आप लोग कहीं पे भी बेजुबान जानवर देखें, उनके लिए पानी खाना ज़रूर है। थोड़ी से हमारे थोड़े पैसे खर्च होते तो किसी का पेट भर जाता है। बात तो सही है। ये खाएंगे नहीं, गर्मी में मेरे को खाया नहीं जाता है। हमारा भी ले रहे हैं तब हम लोग। पापा का तबीयत ज़्यादा ख़राब नहीं है, तो इसलिए हम कुछ नहीं उनको डॉक्टर को चेकअप के लिए नहीं लेकर आए। बाकी देखते हैं, कल बोल रहे हैं कि कल अगर देखना तो चेकअप करा लेना। कल देखेंगे, अगर कराना होगा तो चेकअप में फिर आऊँगी कल। मिलते हैं आपसे घर जाने के बाद, बच्चों के साथ मिलेंगे। ये है इनका मेन्यू कार्ड। आवाज़ आ रही है। हाँ अरे होगी, मेन्यू कार्ड है ये इनका। चाय अब यहाँ से निकलते हैं हम लोग घर के लिए। मेरे को घर छोड़ोगे ना? नहीं। अच्छा बाहर छोड़ दो, वहाँ से चले जाऊंगा मैं। ये वाला आपका? चलते हैं, दवाई देंगे पापा को। मैं पहुंच
चुकी हूँ घर। बहुत गर्मी है बाहर, बहुत ज़्यादा गर्मी है। घर पहुँच चुके हैं और मेरी बेटी एकदम घर चकाचक कर दिया। यही बस एक निकम्मा है, कुछ नहीं करता, चकाचक घर कर दिया, चकाचक बिल्कुल। आज तो मैं खुश हो गई, उसे बहुत प्यार करती हूँ। वैसे भी मैं उसे बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ, काम ये भी बहुत ज़्यादा करता है पर बेकार है। अच्छी बच्ची, छोटी सी, अभी तो 12 साल की है, फिर भी इतना काम कर लिया, वही बहुत है मेरे लिए। थैंक यू अली, लव यू। हाँ, मैं लेकर आई हूँ बच्चों के लिए छोले कुलचे और पराठा। इसको बहुत फेवरेट है। फेवरेट है आपका? कैसा लगा मलाई तो? कितना? बहुत अच्छा। इसके साथ आपको और क्या चाहिए था? कोक नहीं पीते, हड्डियाँ ख़राब हो जाती है। इसके साथ छाछ पियो, दही लस्सी पियो। मैंगो वाला खड़ा नहीं तो मैंगो लस्सी बनाती आके, मैंगो वाला था ही नहीं। और आपको कैसा लगा? ये मेरी छोटी सी बेटी है, इन्हें बहुत सारा काम करा जी। हाँ, आ जाओ। कभी भी आप लोग भी खाना खाते हैं, आप कुछ भी घर में खाते हैं, कभी बिस्तर पे बैठ के नहीं खाना चाहिए। खाना हमेशा नीचे ज़मीन पे बैठ के खाना चाहिए। डाइनिंग टेबल पे भी नहीं, है सब चोचले डाइनिंग टेबल बैठ के खाना खाओ, ज़मीन पे बैठ के हमेशा खाना खाना चाहिए। इस चीज़ पे आपको मेरे को कमेंट करके बताना है मैंने सही बोला या गलत करा। आज हो चुका है मेरे साथ धोखा। रवि चले गए अकेले मार्केट, कभी नहीं जाते अकेले। आज मुझे धोखा दे के चले गए। एक बार मैं मुड़ के भी नहीं देखा, पूछा भी नहीं कि चल आजा चल चलते, बोला भी नहीं, कभी नहीं करते। इतना बड़ा धोखा दे के। बात है जी, एक्टिंग की बादशाह हो कसम से, बहुत अच्छी वीडियो बनाई। कोई बात, कभी कभी अकेले भी जाना चाहिए। नहीं जाना चाहिए, मेरे गोलगप्पे मर गए इसलिए नहीं गई। एली मेरी सो रही थी तो उसको अकेला छोड़कर जा नहीं सकती। करने गया हुआ है साइकिलिंग करने, इसलिए करने होता तो मैं जरूर जाती, जरूर। नाउ माइंड में चले गए अभी डिनर के लिए सब्जी लेने के लिए। आज मैं बना रही हूँ शाही पनीर, तो उसके लिए वो सामान लेने गए। आते तो फिर पूछती हूँ अकेले जाके कैसा लगा। अच्छा ही लगा होगा, पैसे खर्च नहीं हुआ जो मैंने लिए। देखते आज तो हमने बना ली अपनी शाही पनीर। स्वाद तो अभी यही लोग बताएंगे, स्वाद आप बताओ। आपने मना क्यों करा मेरे को? उन्हें अपनी बड़ाई करने का मौका नहीं मिलना। ओह माय गॉड, लाइक एंड सब्सक्राइब। मेरा फेवरेट अभी आज उनकी आवाज आएगी। अभी वो अपनी अवस्था दिखाने में नहीं है, दिखाने की अवस्था में वस्त्र और शस्त्र दोनों नहीं हो। शाही पनीर फेवरेट तो मिलते हैं आपको खाना खाने के बाद। और आज ये सीधा नहीं करते ब्लॉग में बेबी। पिटेगा ये, आज सो गया ये, पिटेगा आज। खाना आ गया तो रोटी गैस हमने खाना खा लिया है। कैसी लगी आपको सब्जी? अच्छी थी। सच्ची बता। अस्त्र शस्त्र कुछ भी नहीं है। बताना कैसी थी? बहुत मीठी उंगली चाट ली मैंने। थैंक यू। और सो गाइस, दिस इज एंडिंग ऑफ अ ब्लॉग। सो लाइक शेयर कमेंट डाउन बिलो आज का ब्लॉग कैसा था फाइनली। और थैंक्स फॉर वॉचिंग, कीप वॉचिंग ऑल्सो। बाय।